तो आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ आर्म्स वर्कआउट शेयर करने वाला हूं जो आपको आर्म साइज बढ़ाने में हेल्प करेगा। ठीक है, तो वर्कआउट बहुत ही बेसिक है, थोड़ा बहुत चेंजेस के साथ, जस्ट आपको फॉर्म एंड टेक्निक में फोकस करना पड़ेगा। ठीक है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम वर्कआउट ट्राइसेप के साथ। फर्स्ट वर्कआउट रहेगा हमारा ट्राइसेप केबल पुश डाउन ऑन इनक्लाइन बेंच। इसमें आप ज्यादा फोकस कर पाओगे विथ फुल रेंज ऑफ मोशन, 4 सेट्स ऑफ 12 to 15 रिपीटेशन आपको करना है। सेकेंड एक्सरसाइज केबल स्कल क्रशर विथ रोप, बारबेल स्कल क्रशर का ऑल्टरनेटिव है एक्सरसाइज। बहुत लोगों का रिस्ट में पेन होता है बारबेल यूज करते हुए, तो आप आराम से केबल यूज कर सकते हो। 4 सेट्स ऑफ 10 to 12 रिपीटेशन इसमें आपको करना है। थर्ड वर्कआउट डंबल ट्राइसेप ओवरहेड एक्सटेंशन, 3 सेट्स ऑफ 12 to 15 रिपीटेशन करना है। ध्यान रखना एल्बो ज़्यादा बाहर की तरफ नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका ट्राइसेप ट्रेन नहीं होगा, आपका जॉइंट्स में अननेसेसरी प्रेशर्स आएगा। लास्ट एक्सरसाइज सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है क्लोज हैंड पुशअप्स, 5 सेट्स ऑफ 15 to 20 रिपीटेशन आपको करना है विथ प्रॉपर फॉर्म। अब शुरू होता है हमारा बाइसेप वर्कआउट। इसमें थोड़ा सा वेरिएशन रहेगा, बाइसेप बहुत अच्छा ग्रो होगा इसमें। बारबेल एंड डंबल एक साथ हम यूज करेंगे, टोटल हमारा 4 सेट रहेगा। फर्स्ट सेट्स लाइट वेट से हम करेंगे, बारबेल से 15 टू 20 रिपीटेशन, देन सुपर सेट विथ डंबल 12 टू 15 रिपीटेशन। डंबल एंड बारबेल दोनों ही आपका लाइट वेट रहेगा। सेकेंड सेट आपका हेवी वेट रहेगा, बारबेल से 6 to 8 रिपीटेशन, सुपर सेट विथ डंबल 8 to 10 रिपीटेशन। ठीक है, डंबल एंड बारबेल दोनों ही आपका हेवी रहेगा। थर्ड सेट सिमिलर टू फर्स्ट सेट रहेगा और नेक्स्ट फोर्थ सेट सिमिलर टू आपका सेकेंड सेट रहेगा। मतलब कि थर्ड सेट आपको लाइट वेट से करना है, फिर देन फोर्थ सेट आपका हेवी वेट से करना है। ठीक है, हैमर पिचर कर्ल, 3 सेट्स ऑफ 10 to 12 रिपीटेशन। फोरम एंड बाइसेप ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है ये। डंबल स्पाइडर कर्ल बाइसेप पीक के लिए बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है, 4 सेट्स ऑफ 10 to 12 रिपीटेशन आपको करना है विथ प्रॉपर फॉर्म एंड टेक्निक। ठीक है, तो ये था आज का वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग।